अभी कौन सा साउंड आएगा? ज, लाइक ए ज एम, पेज, यूज, स्टेज, ऑरेंज। ओके, देन अगर जी के साथ वाई भी होगा तो भी क्या आएगा? ज साउंड, लाइक जिम, जिम। सो अभी भी क्या साउंड आया? ज, इजिप्ट, इजिप्ट। सो यहाँ पे भी जी वाई है, यहाँ पे भी जी वाई है, तो फिर क्या साउंड आएगा? ज। सेम अगर हम हार्ड जी पे जाते हैं तो हार्ड जी में जो बाकी के जो बचे हैं ना, लाइक अगर जी यू के साथ भी आएगा, जी के साथ भी आएगा, जी ओ के साथ भी आएगा, या फिर जी किसी के साथ भी नहीं आएगा, लास्ट में अकेला भी रहेगा, तो भी इसमें साउंड आएगा ग। ओके, ओनली वी हैव टू सी दीज थ्री। अगर ये थ्री होंगे तो सॉफ्ट जी का साउंड आएगा ज, और अगर ये थ्री नहीं होंगे, फिर उसके अलावा कोई भी हो, तो फिर उसका साउंड आएगा ग। हाँ, इसमें कुछ एक्सेप्शन वर्ड्स होते हैं, लाइक गर्ल। इसमें आई है लेकिन इसका साउंड ग ही है, ये एक एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन वो होता है लाइक जिसपे कोई रूल फॉलो नहीं होता है, ठीक है। सो गर्ल पे फॉलो नहीं होता है, देन गिफ्ट पे भी फॉलो नहीं होता है कोई रूल। देन वन मोर वर्ड इज दैट गेट, इसको भी आप जेट नहीं बोल सकते। ओके, दिस इज ऑल्सो गेट। सो देयर इज सम एक्सेप्शंस, उसको छोड़ के बाकी यही रूल फॉलो होगा कि जिसके साथ जी प्लस आई होगा तो सॉफ्ट ज, देन जी प्लस ई होगा सॉफ्ट ज, जी प्लस वाई होगा तो भी सॉफ्ट ज, अदरवाइज इट इज ग। गम, गोट, गेम, गूस, ड्रैगन, एग, डिग, गर्ल, गिफ्ट, गेट। ओके, so that's all for